एक ऐसी आवाज़ जो सबको सुनाई नहीं देती थी, लेकिन जिसको सुनाई देती थी। 1990 में अमेरिका के एक छोटे से टाउन टॉयस में लोगों ने एक अजीब आवाज़ सुनी। एक हल्के से की आवाज़। ये सबको सुनाई नहीं देती थी, लेकिन कुछ कुछ लोगों को सुनाई देती थी। साइंटिस्टों ने इस आवाज़ को सुनने के लिए कई प्रकार के सेंसर्स और माइक्रोफोन का यूज़ किया, पर कुछ पता नहीं चला। जिन लोगों ने आवाज़ सुना उन्होंने ऐसा बताया कि दूर का इंजन चल रहा हो और उसी की आवाज़ आ रही हो। कुछ लोगों का कहना है कि यह अर्थ की नेचुरल आवाज़ है, और कुछ लोगों का कहना है कि ह्यूमन माइंड से आती है। और अगर ये इमेजिनेशन थी तो सबको एक ही आवाज़ क्यों आ रही थी, अलग अलग आवाज़ क्यों नहीं आ रही थी? खैर, ये तो साइंटिस्ट को भी नहीं पता। तुम लाइक और सब्सक्राइब करो।